ভারতে জাতির পিতা বলে কিছু নেই গান্ধীজি জাতির পিতা হতে পারেন না শঙ্করাচার্য স্বামী অভিমুক্তারেশ্বরানন্দ এই মন্তব্য করে বিতর্কে জানালেন তিনি বললেন গান্ধীজি তো ভারতের জন্ম দেননি ভারত অনেক আগে থেকে ছিল গান্ধীজি জন্ম দেননি তাহলে কি করে তিনি জাতির পিতা হন পাকিস্তানের জন্ম দিয়েছিলেন জিন্না তাই পাকিস্তানের জনক হয়েছেন তিনি इमारत है ये कब से है कोई नहीं जानता इसका जन्मदान देने वाला कोई नहीं एक बात दूसरे जब पाकिस्तान बना तो पाकिस्तान के कायदे आजम वहां के राष्ट्रपिता मोहम्मद अली जिन्ना बने क्योंकि वो नया जन्मा था लेकिन भारत तो पहले से था भारत को किसी ने नहीं जन्माया इसलिए कोई भी राष्ट्रपिता की पदवी पर यहां पर प्रतिष्ठित नहीं किया जा सकता है लोग अफवाह फैलाते हैं मोहन चंद करमचंद गांधी के बारे में कहते हैं कि वो राष्ट्रपिता हैं वो राष्ट्रपिता नहीं हो सकते क्योंकि अगर राष्ट्रपिता होंगे तो उनसे तो प्रश्न बनता है कि बताओ किस राष्ट्र को तो तुमने जन्म दिया अगर भारत राष्ट्र को जन्म दिया तो भारत राष्ट्र में तो तुम जन्मे थे वो तो तुम्हारे जन्म से पहले से था तो तुमने क्या जन्माया तो जब तुमने कुछ जन्माया ही नहीं तो पिता कैसे तो बन तो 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 जाओगे तो इसलिए मोहनचंद करमचंद गांधी राष्ट्रपिता तो नहीं है इस बात को स्पष्टता इसी से मिलेगी जब हमारी माता राष्ट्र माता घोषित होगी 大波